नमस्कार दोस्तों, हम हैं अभी कच्छ और कच्छ के रापड़ तालुका में, जहाँ पर मैं एकदम खुले खुले एरिया में घूम रही हूँ। और यहाँ पर क्ले मिट्टी पाई जाती है जिसकी टाइल्स बनाई जाती है, और टाइल उस मिट्टी को निकाल के यहाँ पर पानी का वो स्टोर हो जाता है। और ये पानी यहाँ की जो जनता होती है, मतलब कि यहाँ के छोटे छोटे घर होते हैं, वो लोग यहाँ से पानी पीने के लिए ले जाते हैं। ये पानी थोड़ा सा खारा ज़रूर है, पर इसके अलावा यहाँ पर दूसरा और कोई सोर्स नहीं है, तो लोग यहीं का पानी पीते हैं। तो चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।